दूसरा बत्तख लेने गई थी मैं। मैं तो सालमन खाती हूँ, डक खाती हूँ एंड टर्की चिकन खाती हूँ मैं। अब आप सोचो कि कैसे होता है वो, बता दी जानते हो, मैं तुम्हें हर चीज़ बता दूँ। ये देखो स्मोक, ये स्मोक का टर्की चिकन है और डक है। मतलब स्मोक और टर्की चिकन, मतलब जो चिकन होते हैं उसको स्मोक कराते हैं, 2-4 दिन खूब वो स्मोक करते हैं। इसलिए टर्की से आते हैं, वहाँ के चिकन स्मोक करते हैं। खूब स्मोक करने के बाद फिर उनको छिल के, ये देखो उनकी ये हालत।